तुम्हें अगर ज़िंदगी में कामयाब होना है, अगर अपना वक्त संवारना है, तो खुद को मतलबी बना लो। ये बात सुनने में जितनी अजीब लग रही है, करने में उतनी ही फ़ायदेमंद है। कामयाब होने के लिए काम करना पड़ता है और उस काम में ध्यान देना पड़ता है, तभी कामयाबी मिलती है। इसलिए तुम्हें मतलबी बनना पड़ेगा। ये कदम तुम आज से ही उठाओ, उससे पहले कि तुम्हें वक्त बर्बाद करने की आदत हो जाए। लोगों के पीछे अपना वक्त ज़ाया मत करो, यही लोग तुम्हें एक दिन तनकीद का मरकज़ बना लेंगे। तुम पर बात करने से हर गिज़ गरेज नहीं करेंगे और तुम्हें ये सुनना पड़ेगा कि तुम एक नाकाम इंसान हो, तुम अपनी ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाए। इसलिए तुम ज़िंदगी के लिए अपना कीमती वक्त ज़ाया मत करो, अपनी कामयाबी के लिए मतलबी बन जाओ। तुम अपने वक्त से प्यार करो, अपने मकसद से प्यार करो और उसके लिए मेहनत करो और शिद्दत से करो। अपनी मंजिल को हरगिज़ ज़ाया ना करो। ऐसे लोगों के पीछे अपना वक्त बर्बाद मत करो जो तुम्हें कामयाब होता नहीं देख सकते। तुम लालची बन जाओ, अपनी ज़ात के लिए अपनी कामयाबी का लालच पैदा करो, ऐसी लालच जो तुम्हें मजीद काम करने पर मजबूर करे। ये लालच तुम्हें कामयाब ज़रूर करेगा। अगर काम करते वक्त तुम्हें वक्त का अंदाज़ा ना हो, तो ये कामयाबी का सबसे बड़ा लालच है जो हर कामयाब इंसान के अंदर होता है। अगर ये लालच तुम में है, तो तुम कामयाब बन सकते हो। हमेशा कुछ बड़ा करने का सोचो, बड़ी मेहनत तुम्हें बड़ी कामयाबी देगी। हमेशा हर काम पहले से बेहतर करने की कोशिश करो। तुम्हारे पास कितना कुछ है करने को, मगर तुम चले हो अपना वक्त ज़ाया करने को। ऐसे रास्तों पर चलने का इंतहा मत करो जो तुम्हारा नाम तक मिटा दें। ऐसे काम करो जो तुम्हारी ज़िंदगी संवार दे। अगर लोग तुम्हें मतलबी बोलें तो बोलने दो। तुम वक्त का लालच कर रहे हो, किसी का नुकसान नहीं कर रहे। अपनी ज़ात के लिए आज अगर तुम मतलबी बन गए, तो तुम्हारा कल खूबसूरत होगा। तुम अपनी ज़ात के लिए मतलबी हो, इस बात पर गौर करो। नाकाम लोगों की तरफ कोई देखना पसंद नहीं करता, और कामयाब लोगों को सलाम करने के लिए लोग टाइम लेते हैं और लंबी कतारों में खड़े होकर इंतज़ार करते हैं। सोचो, अगर आज भी कुछ ना किया, तो तुम्हारी तरफ कोई देखना पसंद नहीं करेगा। अगर तुम अपनी ज़िंदगी को खूबसूरत और कामयाब बनाना चाहते हो, तो तुम्हें आज अभी से अपने आप को वक्त के लिए मतलबी बनना पड़ेगा।